पुरसुकून गांव एम्बर होलो में जहां शामें हमेशा आतिशदानों की सुनहरी रोशनी में नहाई रहती थी, एक ऐसी तितली रहती थी जो किसी और जैसी नहीं थी। इसकी खूबसूरती सिर्फ इसके रंगों में नहीं थी, हालांकि वो वाकई दिलफरेब थे। इसके परों पर नीला, नारंगी और हल्का गुलाबी रंग इस तरह झिलमिलाते थे जैसे सूरज की रोशनी ने उन्हें चूम लिया हो। लेकिन जो चीज इसे वाकई मुनफरिद बनाती थी वो थी उसकी हरारत से मोहब्बत। जहां आम तितलियां बागात में उड़ती और हुआ के साथ रक्स करती थीं, वहीं सोलिस नामी ये तितली आरामदेह जगहों को पसंद करती थी। वो कभी गांव से ज्यादा दूर न जाती, हमेशा उन खिड़कियों पर बसेरा करती जहां घरों के आतिशदान रोशनी बखेर रहे होते। गांव वाले इसे खुशबख्ती की अलामत समझते थे। बाज का मानना था कि अगर सोलिस किसी के करीब आ जाए तो उसके घर में न सिर्फ आग की गर्मी बल्कि दिलों की मोहब्बत भी बढ़ जाती है। एक साल सख्त तरीन सर्दियों में एक खौफनाक बर्फानी तूफान एम्बर होलो पर टूट पड़ा। तेज हवाओं ने हर चीज जमा दी और डांसेस घरों के अंदर तक महसूस होने लगी। सोलिस, जो नाजुक मगर बाहिम्मत थी, एक घर से दूसरे घर जा रही थी, खिड़कियों पर अपने नन्हे पैरों को रखकर लोगों को याद दिला रही थी कि वो अपने आतिशदानों के करीब रहें और एक दूसरे का ख्याल रखें। लेकिन तूफान रुकने का नाम नहीं ले रहा था। बूढ़े किलिम के झोंपड़े में आग बुझने के करीब थी। वो ज़ईफ और तन्हा था और दोबारा आग जलाने की ताकत नहीं रखता था। ये देखकर सोलिस ने एक मौजिज़ा कर दिया। वो जलते हुए अंगारों में उतर आई और जैसे ही उसके पर कोयलों को छुए एक सुनहरी रोशनी झलमलाई। पहले एक चिंगारी निकली, फिर दूसरी, और कुछ ही लम्हों में आतिशदान फिर से भड़क उठा। इसकी गर्मी पूरे कमरे में फैल गई। जब किलिम जागा और अपने चेहरे पर हरारत महसूस की तो इसने सोलिस को खिड़की पर आराम करते देखा। इसके परों से अब भी हल्की रोशनी फूट रही थी। वो मुस्कुराया और धीरे से कहा, शुक्रिया छोटी सी चिंगारी। इस दिन के बाद गांव वालों ने सोलिस को सिर्फ एक तितली नहीं समझा बल्कि एम्बर होलो के दिल की रोशनी माना, गर्मी और मोहब्बत की एक मुहाफिज। और तब से जब भी सर्दियों की रातों में आतिशदान जलते और बाहर बर्फ गिरती, गांव वाले अपनी खिड़कियों की तरफ देखते, इस उम्मीद में कि कहीं सोलिस के परों की हल्की सी झलक नजर आ जाए, क्योंकि जब तक वो वहां होती उन्हें यकीन था कि मोहब्बत और रोशनी कभी खत्म नहीं होगी।